नमस्ते दोस्तों, आज है मेरा 11वां दिन दुनिया की सबसे मुश्किल ट्रेनिंग ब्लैक होल के चैप्टर 3 का। और आज मैं बताऊंगा आपको तीनों चैप्टर के बारे में। ये है दूसरा चैप्टर जिसका नाम था द हार्ट ऑफ नेचर, जिसमें प्रकृति के इर्द गिर्द जैसे नदियों और जंगलों में अभ्यास होता, जहाँ पर मैं प्रतिदिन प्रकृति में अलग अलग जगह जाता और अपनी कलाओं में महारत हासिल करता। और ये था हमारे ब्लैक होल का दूसरा चैप्टर। और अब मैं बताऊंगा ब्लैक होल के पहले चैप्टर के बारे में। पहला चैप्टर दूसरे और तीसरे के मुकाबले काफी कठिन है। ये चैप्टर केवल 14,000 फीट की ऊंचाई पर किया जाता है और जिसका एवरेज टेम्परेचर भी -10 डिग्री सेल्सियस होता है। और हमारा तीसरा चैप्टर जिसका नाम द कोल्ड डेजर्ट है, जो हम केवल 10,000 फीट की ऊंचाई पर ही कर सकते हैं, जिसके पहले पड़ाव में ज्यादातर अभ्यास रेत पर ही करते हैं और दूसरे पड़ाव में हम जाएंगे पहाड़ों की।